तो ये देखो आप, है ना बिल्कुल अपना समोसा बिल्कुल मार्केट जैसा। तो सेम क्रिस्पी समोसा है जैसा मार्केट में आपको मिलता है। बहुत ही आसान है इसको बनाना। देखिए आप, रब करके दिखा दो कितना क्रिस्पी है। तो इसको एक बार बनाना तो बनता है ना। तो अगर आप मार्केट के समोसे खाते हो तो उसमें तो पेट दर्द होता है और वो हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं होता। और अगर आप घर पे बनाते हो समोसे तो वो ताकत भी देता है, जैसे मोटू को समोसा ताकत देता है। तो हे गाइस, कैसे हो सारे के सारे? आशा करता हूँ कि पड़े होगे। तो आप देख रहे हो फूड किचन हिंदी। तो आज हम बनाने वाले समोसा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर मैदा लिया है 2 कप। उसमें डाल रहा हूँ मैं 1 चम्मच अजवाइन। अजवाइन पेट के लिए बहुत ही अच्छी होती है। उसके बाद मैं डाल रहा हूँ खूब सारा तेल। अगर आपको समोसे को क्रिस्पी बनाना है तो उसमें तेल डालना पड़ेगा। उसके बाद मैं डाल रहा हूँ यहाँ पर नमक। तो इन तीनों चीज़ों को मिला के अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इसे रब कर लीजिए अच्छे से, ताकि नमक, तेल और अजवाइन अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका कलर भी चेंज हो चुका है। और मैं यहाँ पर लड्डू से बना रहा हूँ इसके, तो आसानी से बन जा रहे हैं। तो यही सेम टेक्सचर चाहिए हमें। उसके बाद मैं क्या करूँगा, डो को बनाना चालू करूँगा। तो मैं यहाँ पर पैचेस में पानी डाल रहा हूँ। पहले थोड़ा सा डालूँगा, फिर थोड़ा सा डालूँगा, फिर थोड़ा सा डालूँगा। इस तरह से क्या होगा कि जो मैदा है वो अच्छे से गुज जाएगी। और यही वो सीक्रेट होता है। बाहर वाले समोसे जो हलवाई बनाते हैं उनकी जो स्किन होती है समोसे की बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होती है। तो अब मैं फिर से यहाँ पर पानी डाल रहा हूँ थोड़ा सा। हमें सेम इसी तरीके से पानी डालना है, वरना समोसे की जो स्किन है वो अच्छी नहीं बनेगी। तो इसी तरह से मैदा को गूंथ लीजिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पर डो बिल्कुल बन के तैयार है। और आपको टेक्सचर चाहिए सेम यही। अब देखिए मैं यहाँ पर इसे प्रेस कर रहा हूँ तो वो वापस वहीं पे आ जा रहा है। तो यही टेक्सचर चाहिए आपको उसके लिए। तो इसके बाद इसे 10 से 15 मिनट के लिए साइड हटा देंगे। इसके बाद मैं यहाँ पर लिए 4 से 5 उबले हुए आलू और इन्हें मैंने मोटा मोटा फोल्ड लिया है। इसके बाद मैंने लिए 3 हरी मिर्चें और इन्हें बारीक काट लिया है। इसके बाद सूखे मसाले के लिए मैंने लिए यहाँ पर 1 चम्मच गरम मसाला। मैंने जीरा लिया है, उसे थोड़ा सा कूट लिया है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और उसके अलावा लिया मैंने धनिया पाउडर, लाल मिर्च, और यहाँ पर मैंने लिया थोड़ा सा कस्तूरी मेथी। और उसके बाद नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। तो कस्तूरी मेथी के मैं थोड़ा सा रब कर लूँगा छोटे छोटे पीसेस के लिए। तो उसके बाद मैं जो पिट्ठी है उसको छौंक लेंगे हम। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन में तेल गरम कर लिया और उसमें मिर्चें डाल दी हैं, हरी मिर्चें, और उन्हें फ्राई कर लिया है। तो जब मिर्चें फ्राई हो जाए अच्छे से, उनके बाद मसाला डाल देंगे। तो अब यहाँ पर आती है वो बात जो कि सीक्रेट है इस चीज़ में। हम सबसे पहले आलूओं को भून लेते हैं, लेकिन आलूओं को सबसे पहले नहीं भूनना है, हमें भूनना है पहले मसालों को। और यही हलवाई करते हैं जो बढ़िया बढ़िया समोसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें मसाला भूनना है, उसके बाद हमें आलू मिक्स करने हैं। तो आलू को अच्छे से मिलाएं, ज़्यादा टाइट से ना मिलाएं ताकि आलू फूट जाए और छोटे पीसेस हो जाए उनके। मोटे मोटे आलू ही अच्छे लगते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर मैं मिला रहा हूँ। तो आप भी अच्छे से मिला लीजिए। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ 1 चम्मच काली मिर्चें और थोड़ी सी हल्दी मैं इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा ग्रीन जो येलो कलर होता है वो बहुत बढ़िया लगता है आलू की स्टफिंग के लिए। तो यहाँ पर पिट्ठी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसके बाद मैंने जो यहाँ पर आटा लिया था उसे मैंने यहाँ पर सेम साइज़ में काट लिया है और इनकी बॉल्स बना ली हैं। उसमें से ही मैंने एक बॉल ले ली है और इसे जैसे हम रोटी बेलते हैं उसी तरह से बेल लेंगे, लेकिन थोड़ा सा इसे कर्व रखेंगे ओवल शेप में, ताकि इसके 2 पीसेस अच्छे से हो जाएं। तो
तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर बेल लिया, इसकी शेप थोड़ी सी सही नहीं है लेकिन ये फिर भी सही है। तो आप देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा पतला है, तो आप ये मत सोचना कि काफ़ी पतली थी लेयर है, क्योंकि ये ग्लूटेन है इसमें तो अच्छे से होल्ड कर लेगा। तो इसके बाद इसमें 2 पीसेस में काट लें। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक पीस ले लिया है उसमें से, और जो कटी हुई साइड है उधर की साइड से मैंने पानी लगा दिया और दोनों एजेस को आपस में अच्छे से मिला दीजिए इस तरह से, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हो। इसके बाद कोना चिपकाते हुए इसका एक कोन बना लेना है हमें, और इसे हाथ की मदद से बीच में रख के इसे अच्छे से चिपका दीजिए ताकि स्टफिंग बाहर ना निकले। उसके बाद क्या करना है आपको, जो हमारी स्टफिंग बनी हुई है स्टफिंग को इसके अंदर रख लीजिए। ज़्यादा इस पर स्टफिंग मत रखना है, इससे 2 खतरे होते हैं। एक तो अब जब आप समोसे को फ्राई करोगे तेल में तो स्टफिंग निकलने का खतरा होता है और शेप भी अजीब सी होती है, और अगर आप ज़्यादा आलू भर दोगे उसमें तो वो समोसे भी बकवास लगते हैं बिल्कुल। तो उसके बाद चारों तरफ पानी लगा लीजिए ताकि अच्छे से चिपक जाए। उसके बाद क्या करना है आपको, जिधर की साइड से हमने पहली बार चिपकाया था उधर की साइड जो होती है वो होती है थोड़ी सी छोटी, तो पीछे से लानी है हमें लेयर उसके अपोजिट साइड से और उसे आगे लाके चिपकाना है। इस तरह से आप वीडियो में देख पा रहे होगे, इस तरह से इसे अच्छे से चिपका लीजिए और इस तरह से रख के अपनी उंगलियों की मदद से इसे चिपका दीजिए ताकि कहीं से भी आलू बाहर ना निकले। उसके बाद थोड़ी सी शेप अच्छी कर दीजिए। इसके बाद मैंने यहाँ पर काफ़ी सारे बना लिए हैं, तो यहाँ पर मैंने एक और शेप बनाई है, इसे पोटली समोसा भी बोलते हैं। मैंने क्या करा है, एक रोटी ली है, सिंपल रोटी बनाई है मैदे की, उसमें आलू भर लिए और उसे गोल घुमा दिया है मोमोज की तरह। आती है बारी समोसे को फ्राई करने की, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल को गर्म कर लिया है हाई फ्लेम पे, फिर उसके बाद मीडियम फ्लेम पे कर लिया है। इससे क्या होगा, अगर आप इस मेथड को फॉलो करते हो तो आपके बनेंगे समोसे ऐसे, और नहीं करते हो तो बनेंगे ऐसे बनेंगे। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर समोसे इसमें डाल दिए धीरे धीरे, 1 2 3 4 5 6 7 सारे। आप जितने कढ़ाई में आ जाए इतने समोसे रख लीजिए। उसके बाद थोड़ी देर के बाद ये पक जाएंगे दूसरी साइड से, तो इन्हें अच्छे से पलट दीजिए। तो डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारे आपको लिंक मिल जाएंगे, उन्हें भी देख लीजिए एक बार। और ऊपर स्क्रीन के साइड में आई बटन पे भी आपको पॉपअप आ रहे होंगे, उन्हें भी टच कर लीजिए ताकि नई वीडियो आपको मिल सके। इसके बाद यहाँ पर समोसे बिल्कुल बन के तैयार है, दूसरी साइड से भी फ्राई हो चुके हैं, इन्हें बाहर निकाल लीजिए। तो देखिए आप बिल्कुल समोसा बढ़िया बना है, और मैं खा के दिखाता हूँ आपको। बिल्कुल मज़ेदार। तो इसे फोड़ के दिखाता हूँ, जो मैंने दूसरी शेप बनाई थी, तो ये भी बहुत बढ़िया लग रहा है, रोज़ लग रहा है बिल्कुल देखने में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को यार, मोटिवेशन मिलता है हमें, और सपोर्ट करो यार।